हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू व्लॉग गैली 09 यूट्यूब चैनल। तो गाइस, आज का जो हमारा व्लॉग का टॉपिक है या जिस व्लॉग के लिए हम आपके सामने आए वो ये है कि आज के व्लॉग में मैं आपको ये दिखाने वाला हूँ, ये मेडिसिन है कुछ जो मैं लेके आया हूँ। तो इसके वजह से सारी डिटेल हम आपको अपनी वीडियो में देने वाले हैं। तो गाइस, वीडियो के साथ साथ रहिएगा और शुरू से लेकर अंत तक लाजमी देखिएगा, क्योंकि मैं आपको इस मेडिसिन सिरप या टेबलेट के वजह से पूरी गाइड देने वाला हूँ। तो गाइस, अगर मेरी आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना और व्लॉग डेली 09 यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को भी ज़रूर दबाना। चलिए क्या स्टार्ट करते हैं, मेन टॉपिक की तरफ आ जाते हैं। तो गाइस, सबसे पहले ये आप देख सकते हैं कि ये शॉपर में अंदर है, इसको मैंने बाहर निकाला अभी। तो यहाँ पर इनके जो है वो कुछ लिखे हुए हैं कि एसिफाइल कफ सिरप, एसिफाइलिन, पिप्राज़ाइन एंड डिफेन हाइड्रामाइन HCl कफ एंड कोल्ड ट्रीटमेंट। इसके अलावा गाइस, ये साइड में हम देख सकते हैं कि लिखा हुआ है कि कंपोजिशन each 5 milliliter contains acetylene, piperazine 45 milligram, diphenhydramine HCl 8 milligram, MFG species NQ, indication bronchospasms, complicated cough, respiratory disorders where excessive secretion of tonsilation। सो गाइस, यहाँ पर अभी हम चले जाते हैं। यहाँ पर आप इनके फुल डिटेल देख सकते हैं कि एसिफाइल, पिप्राज़ाइन और ड्राइफेन हाइड्रामेन हाइड्रोक्लोराइड हर तरह की खांसी रफ़ा करने के लिए खुराक। बड़ों के लिए 1 से 2 चाय के चमचे 3 से 4 मरतबा रोज़ाना। बच्चों के लिए आधे से 1 चाय का चिमचा 3 से 4 मरतबा रोज़ाना। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि नौज़ायदा बच्चों के लिए चौथा चाय का चिमचा 3 मरतबा रोज़ाना या डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक। हिदायत 30 डिग्री सेंटीग्रेड कम दर्जा हरारत पर रखें। दवा को गर्मी और रोशनी से बचाएं, जो वैसे लिखा होता है। तो गाइस, ये मैं जैसे लेके तो आया, बट अभी तक मैंने इसकी डेट नहीं चेक किया। डेट अभी चेक कर लेते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं कि BNO या MFG जो डेट है जो शुरू में होने वाली है वो 8वां महीना कौन सा होता है, मतलब सितंबर का होता है। तो मतलब सितंबर 2022 से स्टार्ट हुई और सितंबर 2025 तक ख़त्म हो जाएगी। और ये इसमें देख सकते हैं कि 87.24 रुपीज़ की ये सिरप है। बट अभी जो है वो मैं लेके आया तो मुझे 90 रुपीज़ की मिली टोटली। ये इसकी डिटेल तो हो गई कंप्लीट। अभी मैं सेकंड टेबलेट के हवाले से आपको डिटेल देने वाला हूँ। ये आप गाइस देख सकते हैं, इसको मैं ओपन करता हूँ। ये एक डोज है। अगर आपको कोई भी खांसी हो, बुखार हो, नज़ला हो, उसके लिए भी आप ये ट्रीटमेंट ले सकते हैं। ये एक एमोक्सिल 250 वाली बड़े के लिए डोज है, ये कि 250 वाली एमोक्सिल है ये, और ये एंटीबायोटिक है। और उसके अलावा एक ये वाली जो है, इसमें अंदर एक एंटी एलर्जिक भी थी, बट ये एंटी एलर्जिक की देर चली गई है, ये गिर गई है। तो चलिए गाइस, एक ये और ये एक पैराडॉल एंड इसके अलावा एक आपको इसके साथ एंटी एलर्जिक भी लेनी पड़ेगी। वो तो अभी शायद है नहीं तो मैं आपको दिखाता, लेकिन आपको एक एंटी एलर्जिक भी इसके साथ लेनी पड़ेगी। तो जैसा कि गाइस, जो भी मैं सिरप एंड टेबलेट जो भी लेके आया,
तो इसके वजह से मैंने जो आपको डिटेल दी, उम्मीद है मेरी डिटेल आपको समझ आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना और व्लॉग डेली 09 यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को भी ज़रूर दबाना। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।